मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। मैं तारी को भाई बैगन। मैं नहीं बताऊंगा। तेरा बाप यहाँ छोड़कर गया था कि तेरी माँ? आलम जानम। भाई मुझे माफ कर दो। ससुर कंट्रोल। हाय दैया। जलवा है हमारा यहाँ। दिमाग खराब हो जाएगा। मैं अरे भाई तुम लोग का नाम लिस्ट में नहीं है। ओ मागो टुरुला। अबे तू है कौन तू? अच्छा बैगन। एकदम कड़क माल है ना? अभी मजा आएगा ना भिड़ो। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? अभी मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना। फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे गाली दूं, ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखें ये बड़े भाई।